and I'm the basically professor for mathematics. Today I'm going to start with the type, with the name of the chapter is differential equation. Already I've started this chapter, but I'm going to take the particular topic of this chapter, and name of that topic is linear, it's a linear differential equation. Linear differential equation. Now, what is mean by linear differential equation? So there are basically two types of linear differential equations. So here I am going to write the type 1 of linear differential equation and type 2 of the linear differential equation. So in type 1, the linear differential equation will look like dy by dx plus py equal to q. It will look like dy by dx plus py equal to q. In type 2, it will look like dx by dy plus px equal to q. It will look like this. Now, if you are going to ask, so what is mean by P? Then I will tell you where P is nothing but a function of x or a constant, and Q is nothing but a function of another function of x or constant. Here P is nothing but a function of y or constant, function of y or constant, and Q is nothing but a function of another function of y or constant. So if someone is asking, sir, how will this question will look like? So I will tell you, either it will look like dy by dx plus f of x into y equal to gx, or it will look like dy by dx plus ky equal to gx. Okay, and this type 2 will look like dx by dy plus f of y into x equal to dy, or it will look like dx by dy plus kx equal to, gy. So the question will look like this. So you can say that this is the step 1 to solve the linear differential equation. First of all, you will have to identify how the equation will look like. Either it will look like a form 1 or it will look like a form 2. So come on, look at here, identify the type, how will this equation will look like. Dy by dx plus py equal to q, where p can be any function of x or constant, and similarly it have the another form of the differential equation is dx by dy plus px equal to q. So this is the step number one, you can say that. So you'll have to convert the given equation in this particular format, either in type 1 or in type 2. Is that clear? Now I am moving on the next part. The further method of solving is, so if I am moving further, then there will be step 2. Now what is step 2? So this step includes calculation of integrating factor. In short form, it is also known as IF. Now
the very big question, how to calculate IF. So for that you will have to refer the for type 1 IF is e raised to integral of pdx, and for type 2 IF e raised to integral of pdy. One of the note which you will have to take in your mind is no need to write integration constant. Now someone will ask, so why we should not write the integration constant? The reason is, let's say I'm here writing, let integral of pdx, integral of just give me 1 minute, say integral of pdx is nothing but h of x plus c. If say I'm going to write h of x plus c, now if I'm going to put over here, then what I will get? Integrating factor will be e raised to pdx will be h of x plus c. Now e raised to h of x into e raised to c, constant raised to constant will be a new constant, and that is going to be lambda. Oh, lambda ho jayega. Now kisi bacche ne mujhse ye kaha ki sir ye to ho gaya, ye to samajh mein aaya, to aap kyun bol rahe the ki mat likho? Kyun, aisa kya reason tha कि आपने बोला कि no need to write integration constant? The answer I will tell you in step 3. So now I am going to do step 3. The main equation means that the main equation was dy by dx plus py equal to q. In this main equation, both side you will have to multiply by integrating factor. You will have to multiply by integrating factor. Okay, understood? After multiplying with integrating factor, what you will get on LHS and RHS? So in LHS you will get d by dx of y into integrating factor, and the RHS will be remain same. अब एक बच्चा हो सकता है mind में doubt लेके मुझसे कहे कि sir ये कैसे आया, तो इसका answer मैं जब example लूँगा तो मैं उसमें आपको detail में बताऊँगा कि इसका answer ये होता है, और ये आपको वहाँ पे दिखेगा भी. अभी तो फिलहाल बताना भी difficult है, ठीक है? हाँ, लेकिन इससे एक चीज बहुत क्लियर हो गई कि अगर मैं ये यहाँ पे इंटीग्रेटिंग फैक्टर ये वाला लैम्डा ई रेस टू एच एक्स यहाँ पे पुट करूँ, ठीक है, लैम्डा ई रेस टू एच एक्स मैं यहाँ पे पुट करता हूँ, तो बट ऑब्वियस लैम्डा कॉमन आ जाएगा, और लैम्डा दोनों साइड से कॉमन आ गया तो कट गया. दिस इज द रीजन वाई आई टोल्ड यू नो नीड टू राइट इंटीग्रेशन कॉन्स्टेंट. बहुत सारे टीचर तो मैंने कहते हुए सुना है कि अरे वैसे ही नहीं लिखते, उसका कुछ रीजन नहीं है, उसका ये रीजन है जो मैंने आपको बताया. सो ये वाला टर्म तो फिर कुछ ऐसे हो जाएगा, अगर ये वाले टर्म की बात करें तो ये हो जाएगा डी एक्स बाई डी वाई, एंड यहाँ पे पी एक्स, और यहाँ पे था क्यू, और हमने मल्टीप्लाई कर दिया इंटीग्रेटिंग फैक्टर से. हेंस द एलएचएस विल बी डेरिवेटिव ऑफ एक्स इनटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, एंड द आरएचएस विल बी क्यू इनटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर.
तो बेसिकली थर्ड स्टेप तो मैं किसी क्वेश्चन में आपको समझाने के लिए बता दूंगा, बट थर्ड स्टेप मैं जनरली नहीं कहता, आई यूज टू कम ऑन अ फोर्थ स्टेप। अब मुझे इसका आंसर चाहिए, अब ये डिफरेंशियल सॉल्व नहीं हुआ है। डिफरेंशियल तब सॉल्व होता है जब वहाँ पे इंटीग्रेशन का यूज होता है या डी बाई डी एक्स नहीं रहता है, ठीक है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स, ठीक है, डी वाई बाई डी एक्स ये सब नहीं रहते हैं। तो टू रिमूव दिस डी बाई डी एक्स आई हैव टू इंटीग्रेट बोथ साइड विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इन द टाइप वन एंड विथ रिस्पेक्ट टू वाई इन टाइप टू। तो नाउ आई एम मूविंग, सो वॉट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू इंटीग्रेट, दैट इज गोइंग टू बी स्टेप फोर, that is going to be step 4. So I am going to integrate, okay, the type 1 will be d by dx of y into integrating factor, with respect to x, and here it is going to be q into integrating factor with respect to x. The type 1 is like this and type 2 is going to be d by dy of x into integrating factor, okay, dy equal to q into integrating factor, and here it is going to be dy. By definition se aap keh sakte hai कि एज वी नो दैट डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन क्या हो जाएगा, एन आई टी आई ओ एन डेफिनेशन, इंटीग्रल ऑफ डी बाय डी एक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स इज नथिंग बट एफ ऑफ एक्स, इज दैट क्लियर? So by definition, therefore, the right left hand side is going to be y into integrating factor, okay, and here it is going to be q into integrating factor dx, and here x into integrating factor equal to q into integrating factor dy. Hence solved RHS using appropriate methods of integration. तो इसके बाद अब आपके पास ये रह गया कि integration का जो भी सही मेथड है वो आप अप्लाई करो और आंसर निकालो, ठीक है? तो प्लीज लुक एट हियर व्हाट आई डिड स्टेप वन। द स्टेप वन इज लाइक यू विल हैव टू कन्वर्ट इन द स्टैंडर्ड फॉर्मेट डी वाई बाई डी एक्स प्लस पी वाई इक्वल टू क्यू और डी एक्स बाई डी वाई प्लस पी एक्स इक्वल टू क्यू। व्हाट विल बी द पी, व्हाट विल बी द क्यू, प्लीज लुक एट हियर। जनरली expression will look like dy by dx plus x and y term together in left hand side equal to a lon x term or constant term, okay, here the term dx by dy in type 2 I am talking about, I am going to select a arrow, okay, so here I will tell you the dx by dy plus xy term together and equal to in right hand side the lon y term or constant must be there. After this we will calculate integrating factor. Suppose if you are preparing for board, then there in your board integrating factor can be asked for 2 or 3 marks. Okay, no need to write integration constant. The reason I have given in step 3, because dono side se jo lambda hai, constant hai, cancel out ho jata hai. Step 3, agar aap bhool bhi jao, to directly you can memorize the step number 4. Okay, the solution of differential is, you can memorize like,
you can memorize like solution of differential will be, you can memorize like solution of differential equation, solution of differential equation. कोई बच्चा कहेगा कि सर ये इतना डिफिकल्ट क्यों लग रहा है मुझे, चार स्टेप इतने लंबे लंबे, कितने मार्क्स का होगा. ठीक है, तो अगर जे डबल ई में आएगा तो ठीक है, चार मार्क तो बनता ही है किसी भी क्वेश्चन का. बोर्ड में भी आएगा, अगर आप किसी रिस्पेक्टिव बोर्ड के स्टूडेंट हो तो अगर ये आएगा तो चार मार्क का ही होगा. अगर तुम्हें डर लग रहा है कि ये रियली इतना बड़ा है, क्या मैं कर पाऊंगा, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल बड़ा नहीं है. हियर आई एम गोइंग टू टेक फ्यू न्यूमेरिकल्स, आई हैव पीडीएफ ऑफ ऑल द न्यूमेरिकल्स. आई एम टेकिंग द एग्जाम्पल नंबर वन. एग्जाम्पल वन एंड दैट एग्जाम्पल इज सॉल्व differential equation or find the solution of differential equation dy by dx plus y upon x equal to x cube minus 3. x cube minus 3. Okay, अब एक बच्चा बोलेगा सर वो पीछे वाले स्टेप्स दिखाओ. अब एक काम करते हैं, मैं ऐसे तो नहीं चलता हूँ. लीनियर एल डी ई मेरे पास दो फॉर्म है, एक एक करके मैं आपसे डिस्कस करता हूँ. डी वाई बाई डी एक्स प्लस पी वाई इक्वल टू क्यू, पी वाई इक्वल टू क्यू. एंड द सेकेंड फॉर्म इज डी एक्स बाई डी वाई प्लस पी एक्स इक्वल टू क्यू. अभी आपको कौन से फॉर्म की तरह लग रहा है? कम ऑन गिव मी आंसर, कौन से फॉर्म की तरह लग रहा है? ओके, तो एक बच्चा बोलेगा सर मुझे तो ये वाले फॉर्म की तरह लग रहा है, ये वाले फॉर्म की तरह. यस, अगर ये आइडेंटिफाई कर गए तो यू कैन टेल मी व्हाट इज पी. तो पी बच्चा बोलेगा सर ये इधर ही है ना पी. हाँ, वाई छोड़ दो, क्या बच्चा? बच्चा बोलेगा एक्स. नहीं, इट्स अ वन बाई एक्स, वन बाई एक्स. पी इज गोइंग टू बी वन बाई एक्स. एंड वॉट इज क्यू, क्यू क्या हो गया? तो बच्चा बोलेगा सर ये क्यू है, ये यस एक्स क्यूब माइनस थ्री. सो आई एम गोइंग टू रब दिस. ओके, फिर बच्चा बोलेगा सर एक्स क्यूब माइनस थ्री. सॉरी, थोड़ी सी गलती हो जा रही है बार बार. ओके, तो बच्चे ने बोला एक्स क्यूब माइनस थ्री, करेक्ट. फिर क्या करना है? फिर बच्चा बोलेगा सर वो पीछे स्टेप देखूं क्या? डेफिनेटली, ये लो जो तुम्हारे मन में चल रहा है, एज अ स्टूडेंट मैं भी उसे अपने मन में लेके चल रहा हूँ, तो ये स्टेप देख लो. तो बच्चा बोलेगा फिर सर ये कैलकुलेट करने का ये मतलब क्या है? ये मतलब होता है इंटीग्रेटिंग फैक्टर. कैसे कैलकुलेट करते हैं? इंटीग्रल ऑफ ई रेस टू पी डी एक्स. पी की जगह पे क्या डालेंगे? तो हमने डाल दिया डी एक्स अपॉन एक्स. फिर क्या हो जाएगा? ई रेस टू एल एन ऑफ एक्स. फिर कोई बच्चा बोले प्लस सी लिखूं, लिख के कोई मतलब नहीं है. ई रेस टू एल एन एक्स क्या होता है? तो आंसर है एक्स. फिर एक बच्चा बोलेगा सर वो क्यों होता है? तो मैं कहूँगा उसका एक रीज़न है, ये तुम लोगों को कई सौ बार मैंने ही पढ़ाया है, ए रेस टू लॉग एक्स टू द बेस ए. ठीक है, होता है एक्स. और e रेस टू लॉग एक्स भी होता है एक्स, क्योंकि जिस लॉग के बेस में कुछ नहीं लिखा जाता है बाय डिफॉल्ट कैलकुलस में वहां पे हम e लेते हैं, बाय डिफॉल्ट वहां पे हम कैलकुलस में e लेते हैं. ठीक है, और कभी कभार लॉग टू द बेस e को हम ये भी लिख देते हैं e रेस टू एल एन एक्स. होपफुली अब तुम्हें ये समझ में आ गया होगा. ओके, अब एक बच्चा बोलेगा हाँ ये तो सर समझ में आया, ये तो इजी था. फिर क्या करेंगे? ठीक है, स्टेप थ्री ये क्वेश्चन के लिए मैं बता देता हूँ.
स्टेप थ्री ये क्वेश्चन के लिए तो मैं बता देता हूँ, क्या बताऊंगा कि मल्टीप्लाइंग मेन इक्वेशन बोथ साइड बाय इंटीग्रेटिंग फैक्टर, दोनों साइड इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स प्लस एक्स इंटू वाई बाई एक्स एक्स इंटू एक्स क्यूब माइनस थ्री, ये कुछ ऐसे दिखेगा। ठीक है, अगर ये चीज तुम्हें समझ में आ गई तो अगले पेज पे मैं जा रहा हूं, एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स प्लस वाई इक्वल टू एक्स रेज टू फोर माइनस थ्री एक्स हो गया। कुछ समझ में आया जो मैंने लिखा था पीछे? अगर तुम ध्यान से देखो तो ये वाला पार्ट कुछ और नहीं लगेगा, एक्स इंटू वाई का डेरिवेटिव तुम्हें लगेगा, एक्स डेरिवेटिव ऑफ वाई डी वाई बाई डी एक्स प्लस वाई डेरिवेटिव ऑफ एक्स इज वन, और ये पार्ट एक्स रेज टू फोर माइनस थ्री एक्स तुम्हें लगेगा, जिसमें वाई तो वाई था लेकिन एक्स जो था वो इंटीग्रेटिंग फैक्टर था। तो इसीलिए ये पार्ट आने के बाद तुम तो मैं ये कहूंगा कि स्टेप फोर लर्न कर लो, स्टेप फोर को लर्न कर लो डायरेक्टली कि सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन इज। ठीक है, हाँ ये आया कहाँ से, तो उसका आंसर इंटीग्रेटिंग बोथ साइड कर लो, लेकिन मैं डायरेक्टली याद रखता हूँ कि वाई इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू क्यू इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, तो क्यू तो हमारा एक्स क्यूब माइनस थ्री था, इंटू एक्स तो हमने पहले से ही कर दिया, एक्स रेज टू फोर माइनस थ्री एक्स डी एक्स। अब क्या करना है, तो इट्स एक्स वाई इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ एक्स रेज टू फोर डी एक्स, माइनस थ्री बाहर रखेंगे एक्स डी एक्स, एंड दैट इज गोइंग टू बी एक्स वाई इक्वल टू एक्स रेज टू फाइव अपॉन फाइव माइनस थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन टू प्लस सी। फिर बच्चा बोलेगा सर अब इसके आगे कुछ नहीं करना है, अगर आप एक लाइन और लिख दे रहे हो डिवाइडेड बाई एक्स, तो एक्स रेज टू फोर बाई फाइव माइनस थ्री एक्स बाई टू प्लस सी बाई एक्स, बस यहाँ तक छोड़ देना है, एंड हियर वी गॉट द आंसर। थोड़ा भी ऐसा नहीं था कि बच्चे नहीं कर पाएंगे। फिर एक बच्चा डेफिनेटली ये जरूर बोलेगा थोड़े समय बाद कि नहीं सर ये तो मुझे टफ लग रहा है। कोई बात नहीं, ये पांच छह न्यूमेरिकल मेरे साथ सॉल्व करो। अच्छा एक चीज मैं बता दूं, इसमें टोटल चार वैरायटी के क्वेश्चन है, तो ये वैरायटी नंबर वन कर रहे हैं जिसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है। अब मैंने क्वेश्चन नंबर टू ले लिया, क्वेश्चन नंबर टू बना लिया, अब एग्जाम्पल नंबर टू दिया है कॉस स्क्वायर एक्स डी वाई बाई डी एक्स डी वाई बाई डी एक्स प्लस वाई इक्वल टू टैन एक्स वाई इक्वल टू टैन एक्स। अब एक बच्चे को बोलूं कि तू सोच ये कौन से टाइप से मैच करता है, तो ये कहेगा कि सर अपने पास तो दो तरह के एलडीई है। कौन से दो तरह के एलडीई है, तो एक तो ये वाला है डी वाई बाई डी एक्स प्लस पी वाई इक्वल टू क्यू टाइप वाला है, और दूसरा वाला है डी एक्स बाई डी वाई प्लस पी एक्स इक्वल टू क्यू वाला है। ये दो टाइप के क्वेश्चन है अपने पास। अब इन दो टाइप में दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अब इन दो टाइप में आप देखो तो कोएफिशिएंट ऑफ डिफरेंशियल यूनिटी है, वन है, और यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली कॉस स्क्वायर एक्स आ गया। फिर मैं बोलूँ कि यार आई वॉन्ट टू गेट रीड ऑफ दिस कॉस स्क्वायर एक्स क्योंकि ये भयंकर है, तो कोई भी बच्चा बोलेगा सर एक बहुत आसान तरीका है कि डिवाइडिंग थ्रू आउट बाई कॉस स्क्वायर एक्स, सर कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दो। फिर मैं बोलूँगा इससे करने से आपको क्या मिलेगा, तो बच्चा डेफिनेटली इस बात के ऊपर कहेगा कि सर डिवाइडेड बाई कॉस स्क्वायर एक्स, सर वाई अपॉन कॉस स्क्वायर एक्स,
और tan x अपॉन cot square x, सॉरी cos square x. और अगर तुम्हें ये चीज मालूम है कि 1 बाई cos थीटा sec थीटा होता है, तो डेफिनेटली तुम इस लाइन को आराम से समझ जाओगे कि सर ने लिख दिया dy बाई डी एक्स प्लस sec square x y इक्वल टू sec square x इंटू tan x इंटू tan x. Therefore, अगर कोई बच्चा कहे कि सर कंपेयर करूं, किससे कंपेयर करोगे, तो बच्चा देखते ही चिल्लाएगा सर अब तो ये कंपेरेबल है dy by dx प्लस py इक्वल टू q से, प्लस py इक्वल टू q से, dy by dx प्लस py इक्वल टू q से. ठीक है, फिर अगर मैं पूछूं ठीक है कंपेयर कर दिया, अब तुम्हें क्या मिलेगा, तो बच्चा डायरेक्टली बोलेगा कि सर अब तो p मिल गया, p है sec square x एंड जो q है वो है sec square x इंटू tan x. ठीक है, अगर ये मुझे मिल गया तो फिर हम क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर e raise to integral of p dx जो हो जाएगा e raise to integral of p dx. तो p के लिए हम लिख देंगे p dx sec square x dx, sec square x dx. फिर अगर एक सवाल पूछो जिनको इंटीग्रेशन के फॉर्मूले नहीं आते हैं, डेरिवेटिव तो आना चाहिए, कि ये सवाल पूछो कि sec square x किसका डेरिवेटिव होता है, तो तुम्हें फटाक से आंसर मिल जाएगा tan x का डेरिवेटिव होता है. फिर बच्चा बोले प्लस सी लिखो, लिखना है लिखो, बाकी कहानी तो वही पुरानी है. अच्छा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर आने के बाद वो मैं स्टेप थ्री तो अवॉइड कर रहा हूँ. सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन इज क्या होगा, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, इसे तो रट्टा मार लेना चाहिए, q जो q था हम प्रीवियस पेज पे जा रहे हैं, sec square x इंटू tan x, sec square x इंटू tan x इंटू e raise to tan x, ये हमने लिख दिया. फिर आया क्या, y इक्वल टू y इंटू e raise to tan x इक्वल टू e raise to tan x इंटू tan x इंटू sec square x dx. फिर एक बच्चे ने क्वेश्चन जरूर किया होगा मन में कि अरे सर आपने ऐसे क्यों लिखा, इसके पीछे का क्या कारण है. तो मैंने तो पहले भी बताया था कि जब तुम्हें लगे कि इंटीग्रेशन बहुत टफ हो रहा है और काफ़ी चीज़ें आ गई है, तो सर्च करना फंक्शन और उसका डेरिवेटिव, फंक्शन जिसे आप सब्सिट्यूट करने वाले हो और उसका डेरिवेटिव दोनों ही प्रेजेंट होने चाहिए. एक बच्चा बोलेगा सर मतलब मैं तो यहाँ पे ये सोच रहा हूँ कि अगर तुम्हें ये मालूम है कि tan x को सर t लेने वाले हैं, tan x इक्वल टू t, तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, tan x का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू x sec square x होगा और t का विथ रिस्पेक्ट टू x dt होगा और dt बाई dx होगा और dx मैं इधर ला ले रहा हूँ. ठीक है, फिर बच्चा बोलेगा सर ये तो मुझे समझ में आया, सर इधर भी पुट करना है क्या, इधर क्यों करोगे, ये तो इंटीग्रेशन से बाहर है, ये तो इंटीग्रेशन से बाहर है, तो यहाँ पुट करके कोई कुछ मिलने वाला नहीं है, इसे तो यूं जैसे था वैसे ही रहने दो, ये तो जैसे था वैसे ही रहने दो, इसे मत टच करो. ठीक है, तो अब हम करेंगे y इंटू ई रेस टू tan x इक्वल टू ई रेस टू t मल्टीप्लाइड बाई टी इंटू डी टी. अच्छा, जो बच्चा जेई के लिए कर रहा है उसे तो मैंने पहले भी शॉर्टकट बता दिया, मेरे जिनको नहीं मालूम है वो यूट्यूब पे जाओ और मेरे वीडियोस को देखो, बाई पार्ट्स के वीडियो को देख लेना. ठीक है, मैंने बाई पार्ट्स में कहा था शॉर्टकट मेथड, अगर आप बोर्ड के स्टूडेंट होते शॉर्टकट मत करना. ठीक है, कोई बच्चा बोले क्यों, तो इससे ये होगा कि आपके मार्क्स कट जाएंगे. ओके, तो ये शॉर्टकट मैं यहां पर अगले पेज पे आपको समझा रहा हूं कि वो शॉर्टकट क्या था.
जब कभी भी इंटीग्रल ऑफ अलजेब्रिक फंक्शन इनटू एक्सपोनेंशियल फंक्शन आता है, जहां पे अलजेब्रिक फंक्शन का जो पावर है वो नेचुरल नंबर होता है, तो अलजेब्रिक फंक्शन तुम्हारा u का काम करता है, जैसे t तुम्हारा बन गया u और इसके सक्सेसिव डेरिवेटिव लेते जाओ, t का डेरिवेटिव 1, 1 का डेरिवेटिव 0, और रह गया दूसरा फंक्शन e रेस टू t, ठीक है, इसका सक्सेसिव इंटीग्रेशन लेते जाओ, e रेस टू t का इंटीग्रल e रेस टू t, अगेन इसका इंटीग्रल e रेस टू t, और क्रॉस में u मल्टीप्लाई कर दो विथ पॉजिटिव साइन विथ नेगेटिव साइन, तो इसका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा t इंटू e रेस टू t माइनस e रेस टू t प्लस c, ये इसका आंसर है। ये अगर तुम्हें नहीं मालूम है तो बाई पार्ट्स का लेक्चर देखो, बाई पार्ट्स का जो लेक्चर दिया था वो देख लो। बट मैं फिर कह दूं कि ये चीज बोर्ड के बच्चों के लिए नहीं है, तो अगला जब क्वेश्चन आएगा तो मैं बोर्ड के मेथड से सॉल्व कर दूंगा, फिलहाल तो मैंने देयरफॉर उस क्वेश्चन का आंसर लिखा वाई इंटू ई रेस टू टैन एक्स। अब मैं ये पार्ट लिखूं और लिखने के बाद टी डालो तो बेवकूफी, ये तो आंसर मेरे पास है, तो ये हो जाएगा टैन एक्स इंटू ई रेस टू टैन एक्स माइनस ई रेस टू टैन एक्स प्लस सी। अब ई रेस टू टैन एक्स से मैं डिवाइड कर दे रहा हूं क्योंकि जनरली आंसर वाई के टर्म्स में निकाले जाते हैं, तो ये कटेगा तो ये हो जाएगा टैन एक्स यहां पे माइनस वन और यहां पे सी अपॉन ई रेस टू टैन एक्स, तो ये आंसर है। तो क्या ये टफ था? एक बच्चा बोलेगा सर टफ तो नहीं था लेकिन कंफ्यूजिंग था, ठीक है। अगर तुम्हारे मन में कुछ ऐसा सवाल उठ रहा है जैसे जवाब मैं दे रहा हूं कि, तो मैं तुम्हें और भी क्वेश्चन की तरफ लेके जा रहा हूं, ठीक है। अब फिर और एक एग्जाम्पल जो मैं तुम्हारे लिए लेने जा रहा हूं, एग्जाम्पल अगला एग्जाम्पल है x dy by dx plus 2y इक्वल टू x square log x। अब ये देखते ही बच्चा एक तो जरूर इस लेवल तक आ चुका होगा कि उसके दिमाग में चल रहा होगा ये कौन से फॉर्मेट का एक्सप्रेशन है, क्या ये dy by dx plus py equal to q वाला है या फिर dx by dy प्लस px इक्वल टू क्यू वाला है? ये सवाल आपको बार बार अपने आप से पूछना है। जवाब मिला, अरे यार पहले तो ये x हटा दे। x हटाने का मतलब है कि बच्चे ने ये स्टेप पकड़ लिया कि dy by dx, ठीक है, प्लस 2y अपॉन x, यहां पे डिवाइड करने के बाद x इंटू लॉग x बचेगा, इतना ही रह जाएगा। अब मैं बच्चे से पूछूं कि बेटा ये कौन सा एक्सप्रेशन है, बच्चा हंस के ये आंसर करेगा कि सर ये तो फर्स्ट वाला है जिसमें p जो है वो 2 अपॉन x है एंड जो q है वो x log x है, ये p है और ये q है, तो बच्चा इस लेवल तक तो डेफिनेटली अब पहुंच जाएगा। अब उसे ये भी याद होना चालू हो जाएगा कि भाई इसके बाद इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, इंटीग्रल ऑफ e रेस टू पी डी एक्स करके, मतलब e रेस टू 2 by x, 2 तो बाहर रख लो, dx by x कर दो। फिर हम कैसे करेंगे, e रेस टू 2ln ऑफ x, और अगर मुझे ln हटाना है पहले इस 2 को हटाना पड़ेगा, e रेस टू ln ऑफ x स्क्वायर और ये बन जाएगा ओनली x स्क्वायर। फिर अगर बच्चा समझदार है तो बोलेगा अब तो सर इजी है, मैंने याद कर लिया सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल, क्या होगा सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू q, दैट इज x इंटू लॉग x इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर दैट इज x स्क्वायर dx, ये हो जाएगा, मतलब y इंटू x स्क्वायर इक्वल टू x क्यूब इंटू लॉग x।
और जब इंटीग्रेशन में प्रोडक्ट आता है, इंटीग्रेशन में जब प्रोडक्ट आता है तो ये हर बच्चे को ध्यान रखना चाहिए कि उसे फिर बाई पार्ट्स रूल पे जाना है। किस रूल पे जाना है? बाई पार्ट्स, यू इंटू वी रूल पे। अब सबसे पहले बच्चे को ये लिखना है आईलेट, आईलेट लिखना है। इनवर्स है? नहीं है। लॉग है? यस। अलजेब्रिक है? है। तो अल्फाबेटिकली पहले लॉग आया, तो जो इसमें लॉग होगा वो यू का काम करेगा, ये यू का काम करेगा और ये वी का काम करेगा। चलो अगले पेज पे जाते हैं। सो नाउ इट इज गोइंग टू बी वाई इंटू एक्स स्क्वायर। बाई पार्ट्स रूल क्या है इसे रिकॉल करते हैं। यू इंटू वी डी एक्स इज नथिंग बट यू इंटीग्रल ऑफ वी डी एक्स माइनस इंटीग्रल ऑफ वी डी एक्स इंटू डेरीवेटिव ऑफ यू डी बाई डी एक्स ऑफ यू एंड वॉट एवर आंसर विल कम इज इंटीग्रेटेड विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। सो अगर आपको ये समझ में आ गया तो आप कह सकते हो कि लॉग एक्स मेरा यू होगा, इंटीग्रल ऑफ वी, वी इज एक्स क्यूब डी एक्स माइनस इंटीग्रल ऑफ एक्स क्यूब डी एक्स इंटू डेरीवेटिव ऑफ लॉग एक्स डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स, लॉग एक्स का डेरीवेटिव और ये हो गया डी एक्स। सो देयर फोर ये हो जाएगा वाई इंटू एक्स स्क्वायर, ये हो गया लॉग एक्स इंटू एक्स रेज टू फोर बाई फोर माइनस इंटीग्रल ऑफ एक्स रेज टू फोर बाई फोर इंटू डेरीवेटिव ऑफ लॉग एक्स इज वन बाई एक्स डी एक्स। क्योंकि हम एक आंसर लिख चुके हैं इसलिए यू विल हैव टू पुट प्लस सी वन। देयर फोर इट इज गोइंग टू बी वाई इंटू एक्स स्क्वायर इक्वल टू लॉग एक्स इंटू एक्स रेज टू फोर बाई फोर। आई एम टेकिंग दिस बाई फोर कॉमन एंड डिवाइडेड बाई एक्स विल बिकम एक्स क्यूब डी एक्स प्लस सी वन। नाउ वंस अगेन ट्राई टू राइट इंटीग्रल ऑफ वाई इंटू एक्स स्क्वायर लॉग एक्स इंटू एक्स रेज टू फोर बाई फोर माइनस अगेन इट इज गोइंग टू बी एक्स रेज टू फोर बाई फोर बट ऑलरेडी वन मोर फोर इज देयर बाई सिक्सटीन प्लस सी। से रादर देन राइटिंग सी टू आई एम गोइंग टू राइट सी डिवाइडेड बाई एक्स स्क्वायर इट बिकम वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर लॉग एक्स बाई फोर, एक्स स्क्वायर लॉग एक्स बाई फोर माइनस एक्स स्क्वायर बाई सिक्सटीन प्लस सी अपॉन एक्स स्क्वायर एंड दिस इज गोइंग टू बी वाई। अंडरस्टूड? फिर एक बच्चा बोलेगा सर इतना लंबा क्वेश्चन आता है क्या? फिर मैं बोल रहा हूं ये क्वेश्चन लंबा नहीं है, ये थोड़ा सा लॉजिकल है। हाँ, इसका डिमांड जेई में भी ज्यादा है और अगर आप किसी रिस्पेक्टिव बोर्ड में हो तो भी ज्यादा है। नाउ दिस टाइम आई एम गोइंग टू टेक एक्स प्लस ए डी वाई बाई डी एक्स माइनस थ्री वाई एक्स प्लस ए होल रेज टू फाइव। अब कोई बच्चा बोले कि सर ये क्वेश्चन है मैं करूं क्या, तो आप एक काम करो वीडियो को पॉज कर लो और पॉज करके अब आप इसको ट्राई करो और अब जब आप ट्राई कर रहे हो तो ये देखो कि आप कहीं अटके तो नहीं। हो सकता है एक बच्चा इस पे ऑब्जेक्शन लेके सर इसको ऐसे क्यों लिखा, तो मेरा एक एक्सपीरियंस है बहुत सारे बच्चों से साइन मिस्टेक होती है। अगर बाहर माइनस का साइन है तो लोग कंसिडर नहीं करते और मुझे नहीं लगता है कि मुझे ये वाला स्टेप आपको एक्सप्लेन करना चाहिए। क्योंकि कोई भी बच्चा बोलेगा सर इधर वन चाहिए इसलिए आपने डिवाइड किया है। देयर फोर वॉट इज पी? पी इज माइनस थ्री अपॉन एक्स प्लस ए एंड वॉट इज क्यू? एक्स प्लस ए रेज टू फोर, एक्स प्लस ए रेज टू फोर। अब कोई बच्चा बोले सर आगे क्या करना है, तो ट्राई टू गेट इंटीग्रेटिंग फैक्टर e raised to integral of p dx. So I am keeping minus 3 outside dx upon x plus a. If denominator is the linear function then answer is ln.
e raised to minus 3 ln of mod of x plus a, ठीक है. अब ये minus 3 पावर में चला जाएगा, e raised to ln of x plus a raised to minus 3, एंड फाइनली ये बन जाएगा x plus a raised to minus 3. ओके, अगर तुम यहां तक पहुंच गए तब आगे तुम्हें क्या करना है, बस आगे कुछ नहीं करना है. सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन इज क्या हो जाएगा, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर x प्लस a रेज टू माइनस 3 इक्वल टू q मतलब x प्लस a रेज टू 4 x प्लस a रेज टू 4 इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर x प्लस a रेज टू माइनस 3 dx. और ये वाला पार्ट तो तुम्हारा हो गया x plus a raise to 4 minus 3 1 तो लिखेंगे नहीं dx. एंड ये आंसर आ गया y upon x plus a का क्यूब, फिर x का इंटीग्रेशन x square by 2 और a का इंटीग्रल ax, क्योंकि a बाहर आ जाएगा dx का इंटीग्रल. तो एक सवाल पूछो कि 1 किसका डेरिवेटिव होता है, इंटीग्रल ऑफ 1, तो तुम्हें आंसर मिलेगा ये रहा. अब देखो गिन के 4 लाइनें लगती है इसको सॉल्व करने में. कभी कभार होता है कि इंटीग्रेशन लंबा हो जाता है, ठीक है, अदरवाइज तो ये क्वेश्चन कभी ट्रबल नहीं देता है, ठीक है. और कुछ प्रॉब्लम्स करते हैं ऐसे, क्योंकि जितने ज्यादा प्रॉब्लम आप करोगे आपको उतना ज्यादा ये समझ में आएगा. This time I'm taking the question 1 plus x square dy by dx plus y e raised to tan inverse x. हो सकता है एक बच्चा मुझे बोले सर आप मत करना क्योंकि मैं करने वाला हूं इसे, तो मैं कहूंगा बेटा ठीक है कोई बात नहीं, वीडियो पॉज कर लो और आप ट्राई करो. बहुत सारे वीडियोस में टीचर ने क्या कर रखा है कि एक टाइप के एक या दो न्यूमेरिकल वो सॉल्व करते हैं. हालांकि अच्छा अप्रोच है, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, लेकिन किसी भी न्यूमेरिकल को सीखने के लिए कम से कम 8 से 10 न्यूमेरिकल उस टाइप के कंप्लीट करो. अब तुम्हारे पास p क्या आ गया, p आ गया 1 upon 1 plus x square, और q क्या आ गया, q जो आ गया e raised to tan inverse x upon 1 plus x square. ये p और q आ गया, फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर e raised to integral of p dx e raise to dx upon 1 plus x square. जब इंटीग्रेशन का कोई फॉर्मूला तुम्हें डायरेक्ट ना मिले तो ऐसा सोचो क्या किसी का डेरिवेटिव 1 upon 1 plus x square होता है, तुम्हें फटाक से आंसर समझ में आएगा हाँ tan inverse x का होता है अगर तुम्हारा डेरिवेटिव स्ट्रांग है तो. देयरफॉर सॉल्यूशन की बात करते हैं, सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इज y into integrating factor, y into integrating factor e raised to tan inverse x equal to q e raised to tan inverse x upon 1 plus x square into e raised to tan inverse of x. So that I am going to write e raised to tan inverse x ka square, ठीक है. अब फिर अगर मैं किसी बच्चे से पूछूं कि ये चीज आती है तुम्हें, बोलेगा सर ये कितना डिफिकल्ट है, तो मैं वही कहूंगा कि इंटीग्रेशन का दूसरा मेथड यह है कि आप ये सोचो क्या कोई ऐसा फंक्शन है जो डेरिवेटिव लेके अपने साथ प्रेजेंट है. बच्चा बोलेगा ये आपने क्या किया, सो अगर मैंने टैन इनवर्स एक्स को टी ले लिया वाई इंटू ई रेस टू टैन इनवर्स एक्स, वाई इक्वल टू ई रेस टू टैन इनवर्स एक्स, तो ये चीज ऐसे हो जाएगी ई रेस टू टी का स्क्वायर इंटू डी टी. और ये तो पढ़ा होगा ना लॉ ऑफ इंडाइसेस ए रेस टू एम होल रेस टू एन, तो ये ई रेस टू टू टी हो जाएगा.
कोई बच्चा बोला सर ये वाला पार्ट वापस एक्सप्लेन करो ना, तो मेरे पास उसके लिए ये है कि देखो बेटा मैंने क्या किया है, जो चीज मैं बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि मैंने tan इनवर्स x को t ले लिया है, सो dx अपॉन 1 प्लस x स्क्वायर ये dt का काम करेगा, ठीक है। तो अगर तुम्हें ये चीज समझ में आ गई है तो आगे की चीज तुम्हें समझ में आ जाएगी, बिल्कुल समझ में आएगी, y इंटू ई रेज टू tan इनवर्स x इक्वल टू ई रेज टू टू टी का इंटीग्रल, ई रेज टू एम एक्स का इंटीग्रल। अगर तुम्हारा इंटीग्रेशन थोड़ा भी वीक है तो एक बार इंटीग्रेशन को जरूर रिवाइज करो, ई रेज टू एम एक्स अपॉन एम ई रेज टू टू टी, टी जो हमने टैन इनवर्स एक्स लिया था अपॉन टू प्लस सी, ये आंसर आ गया। अब कोई बच्चा कहे कि सर इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ई रेज टू टैन इनवर्स एक्स से डिवाइड कर दो, तो ये तो हो जाएगा y इक्वल टू वन बाई टू e रेज टू टैन इनवर्स x प्लस c अपॉन e रेज टू टैन इनवर्स x, ये हो जाएगा। ठीक है, अब हम हो सकता है एक बच्चा कहे कि सर इतने सारे क्वेश्चन कर लिए लेकिन अभी वो नहीं आया, कौन सा dx बाई dy वाला एक भी नहीं आया, सो चलो हम वैसे न्यूमेरिकल करते हैं dx बाई dy वाले। अच्छा एक क्वेश्चन मैं लेता हूं जिसके ऊपर एक एनालिसिस करते हैं, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है, होपफुली ये फिफ्थ सिक्स्थ वाला एग्जाम्पल होना चाहिए। x प्लस टू वाई का क्यूब, x प्लस टू वाई का क्यूब dy बाई dx, dy बाई dx इक्वल टू y। फिर अब बच्चा सोच रहा है कि सर मैं क्या बोलूं यहां पे, ये कौन से टाइप से है ये तो मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है। चलो ठीक है, अपने टाइप्स को रिकॉल करो, dy बाई dx प्लस py इक्वल टू q, और दूसरा टाइप है dx बाई dy प्लस px इक्वल टू q। अब बच्चा बोलेगा सर मैं क्या करूं, मतलब इसको उधर लेके जाऊं क्या। अगर तुम्हें कोई कह दे कि a प्लस बी अपॉन सी, तो डेफिनेटली तुम कह सकते हो a अपॉन सी प्लस बी अपॉन सी, लेकिन कोई तुम्हें कह दे कि c अपॉन a प्लस बी, क्या कर सकते हो, तो बोलना कुछ नहीं कर सकते। तो अब तुम मुझे बताओ कि कौन सी चीज कहां लेके जानी चाहिए। एक बच्चा बोलेगा सर y को इसके नीचे ला सकते हैं, लेकिन इसका क्या करोगे, इसके कोएफिशिएंट में तो ये सब टर्म आ जाएगा ना। फिर एक बच्चा बोलेगा सर इसको उस साइड लेके जा सकते हैं क्या, बिल्कुल, क्योंकि 1 अपॉन dx by dy, ठीक है, dy by dx एंड वाइस वर्सा होता है, ठीक है, तो अगर 1 अपॉन dy by dx है तो उधर जाके dx by dy हो जाएगा। तो फिर एक बच्चे ने बोला सर फिर मैंने तो इसको ऐसे सोच लिया है, इसे ऐसे सॉल्व करेंगे कि x प्लस टू वाई का क्यूब इक्वल टू ये उधर लेके जाते हैं dx बाई डी वाई इंटू वाई, और फिर इस y से यहां पे डिवाइड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा x अपॉन y प्लस टू वाई क्यूब बाई वाई, तो टू वाई स्क्वायर एंड dx बाई डी वाई। फिर बच्चा बोलेगा सर ये तो कंफर्म हो गया कि ये इसके जैसा है, बट कौन से टर्म को उस साइड लेके जाए, पहले वाले को कि इसको। मैंने कहा कि देखो ये जब रहता है ना तो इसमें याद रखना dx बाई डी वाई ऐसे कुछ होता है कि फंक्शन ऑफ y इंटू एक्स इक्वल टू अनदर फंक्शन ऑफ y, मतलब इस साइड एक ऐसा टर्म होता है जिसके पास x और y दोनों के टर्म होते हैं। तो अब तुम मुझे बताओ कौन सा टर्म उस साइड लेके जाएंगे, बट ऑब्वियस ये क्योंकि इसी के पास x एंड y है, तो फाइनली ये कैसे दिखेगा, dx बाई डी वाई माइनस एक्स बाई वाई इक्वल टू टू वाई स्क्वायर, तो देयर फोर तुम्हें p क्या दिखेगा, p माइनस वन बाई वाई, और q क्या दिखेगा, टू वाई स्क्वायर, टू वाई स्क्वायर, ठीक है। हो सकता है तुमने ये करेक्ट गेस कर लिया, फिर अगर ये गेस कर लिया तो आगे के जो भी चीजें वो टफ नहीं है। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम कैलकुलेट करेंगे, e रेज टू पी डी वाई, जहां पे p जो था
माइनस वन बाई वाई था, तो माइनस बाहर करके डी वाई बाई वाई कर देंगे, जो बन जाएगा ई रेस टू माइनस एल एन वाई, जो ई रेस टू एल एन वाई रेस टू माइनस वन कर दो और हो गया वाई रेस टू माइनस वन या वन बाई वाई हो गया। फिर डायरेक्टली सोल्यूशन वाले पेज पे जाओ, सोल्यूशन ऑफ डी ई, डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन क्या होगा, एक्स इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर दैट इज वन अपॉन वाई इक्वल टू क्यू, क्यू क्या है 2y square, तो 2y square इंटू वन बाई वाई डी वाई। सो ये तो हो जाएगा एक्स अपॉन वाई, और एक तो कट गया, टू बाहर रखो और रह गया, ये देखो यू कटा, एक पावर कम हो गया, एक रह गया, टू बाहर रखा है, y रेस टू वन का इंटीग्रल y का स्क्वायर बाई टू प्लस सी। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, x इक्वल टू y क्यूब प्लस सी वाई, ये आंसर आ जाएगा। तो क्या ये टफ है? अब बच्चे ने हो सकता है कॉन्फिडेंस दिखाया और कहा हो कि नहीं सर अब ये टफ नहीं ही लग रहा है। अच्छा चलो एक और लास्ट न्यूमेरिकल इस टाइप का मैं प्रैक्टिस के लिए देने जा रहा हूं, फिर अगर आप चाहें तो आप अपने रिस्पेक्टिव किसी भी बुक से, और अगर आप किसी भी पर्टिकुलर बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आपके बोर्ड बुक में भी ये सारे प्रॉब्लम्स होने चाहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन ले लिया, डी आर प्लस टू आर कॉट थीटा, टू आर कॉट थीटा प्लस साइन टू थीटा डी थीटा, साइन टू थीटा डी थीटा इक्वल टू जीरो। मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि मुझे आर थीटा इन सब चीजों से बहुत डर लगता है। डर क्या लगता है, मुझे जो समझ में आता है वो एक्स वाई ही समझ में आता है। तो अगर तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा है जैसा कि मेरे साथ है, तो मैं तो अपने रिफरेंस के लिए इसको कन्वर्ट कर लूंगा कि आर को मैंने एक्स माना और थीटा को मैंने वाई मान लिया। तो अब ये प्रॉब्लम मेरे पास है, डी एक्स प्लस टू एक्स कॉट वाई प्लस साइन टू वाई, और ये हो जाएगा डी वाई इक्वल टू जीरो। अब बोलो तुम डी वाई बाई डी एक्स बनाए या डी एक्स बाई डी वाई बनाए? बच्चा बोलेगा सर डी एक्स बाई डी वाई, क्योंकि जैसे डी वाई इधर आएगा डी एक्स बाई डी वाई, तो फिर ये टर्म फ्री हो जाएंगे, टू एक्स कॉट वाई प्लस साइन टू वाई इक्वल टू जीरो। फिर बच्चा बोलेगा सर मेरे दिमाग में तो ये चल रहा है कि ये चीज इस फॉर्मेट में है, डी एक्स बाई डी वाई प्लस पी एक्स इक्वल टू क्यू। अब मुझे तुम एक चीज बताओ, साइन टू वाई उस साइड लेके जाना है कि टू एक्स कॉट टू वाई उस साइड लेके जाना है? बच्चा बोलेगा सर ये वो टर्म है जिसमें एक्स और वाई दोनों होते हैं, तो इधर टू एक्स प्लस कॉट वाई को रखो, ये साइन टू वाई को उस साइड लेके जाओ। बस यही चीज जो मैं चाहता था आप लोगों से, डी एक्स बाई डी वाई प्लस टू एक्स कॉट वाई इक्वल टू माइनस साइन टू वाई हो गया। अब बच्चे से मैंने पूछा कि पी क्या है, प्राउडली वो बोलेगा कि टू कॉट वाई है, और क्यू क्या है, माइनस साइन टू वाई है। तो फिर मैंने बच्चे से पूछा कि अब क्या करेगा, सर इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालूंगा, कैसे, ई रेस टू इंटीग्रल ऑफ पी डी वाई करके, ई रेस टू टू कॉट वाई, थोड़ा सा एरर आ गया, ओके हाँ ठीक है, टू कॉट वाई डी वाई करके निकालेगा। अब कॉट वाई का इंटीग्रल क्या होता है, तो ई रेस टू टू एल एन साइन वाई हो जाएगा, ई रेस टू एल एन साइन स्क्वायर वाई तू कर लेगा, एंड दैट इज गोइंग टू बी साइन स्क्वायर वाई। फिर अगले पेज पे जब जाएंगे तो ये हो जाएगा, देयरफोर ये हो जाएगा सोल्यूशन, एक्स इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर विच इज साइन स्क्वायर वाई इक्वल टू क्यू था माइनस साइन टू वाई इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर साइन स्क्वायर वाई, और ये हो गया डी वाई। अब जिस बच्चे को इंटीग्रेशन अच्छे ढंग से आता है,
इंटीग्रेशन के साथ साथ डेरिवेटिव अच्छे ढंग से आता है, उसके लिए ये प्रॉब्लम एक लॉलीपॉप की तरह है कि ये प्रॉब्लम बिल्कुल कुछ नहीं है इसमें, और जिसको ना डेरिवेटिव आता है ना इंटीग्रेशन आता है, तो फिर तो मेरी लैंग्वेज भी नहीं समझ पाएगा। हो सकता है एक बच्चा समझ गया हो कि सर ने ये क्यों किया, सर ने इसलिए किया कि सर करने वाले हैं इंटीग्रेशन सॉल्व करने के लिए, अगर मुझे ये समझ में आ जाए कि कोई फंक्शन ऐसा है जो दिया गया है, साथ में इसका डेरिवेटिव ये आ जाए 2 sin y cos y dy = dt, जिसे हम लिखेंगे sin 2y, तो ऐसा फंक्शन जिसका डेरिवेटिव भी साथ में दिया गया है, ठीक है, फंक्शन के साथ उसका डेरिवेटिव है, तब हम सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करेंगे। देयरफॉर ये हो जाएगा x(sin²y) - t(dt), जो तुम्हें देगा t²/2+c, जहां पे t साइन स्क्वायर वाई है का स्क्वायर, तो x(sin²y) - sin⁴y/2+c, एंड फाइनली x (sin²y/2+c/sin²y। तो ये रहा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। कुल मिला के 5-6 प्रॉब्लम हमने किए हैं। कुछ प्रॉब्लम आप भी ट्राई करो। चलो इसे खत्म करने से पहले एक और लास्ट प्रॉब्लम जो हमें ट्राई कर लेना चाहिए, ट्राई क्या करना चाहिए, मैं जस्ट तुमसे पूछूंगा कि तुम क्या करने वाले हो इस प्रॉब्लम में, तुम्हारा माइंड क्या कहता है। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। इट्स अ वाई डी एक्स प्लस एक्स माइनस वाई स्क्वायर dy = 0। मैं जस्ट तुमसे पूछ रहा हूं कि क्या करना चाहिए, dx/dy की dy/dx। बच्चे ने बोला सर dx/dy प्रेफरेबल रहेगा। क्यों? क्योंकि dy/dx बनाते ही थोड़ा सा डिफिकल्टीज उसे समझ में आ गई है क्या होने वाली है। अब मैं जस्ट आधे स्टेप लिख दे रहा हूं, ठीक है, एंड उम्मीद करूंगा कि ये प्रॉब्लम इसके बाद तुम लोग कंप्लीट करो, एंड जब इसका अगला वीडियो देखना तो उसमें जरूर मुझसे एक बार कमेंट कर लेना कि सर वो पीछे वाले प्रॉब्लम का आंसर क्या आया। खैर करने की जरूरत ही नहीं है, अब तो सारी चीजें दिख रही है, जो p है वो 1/y है, जो q है वो y है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आ गया e^(pdy) - dy/y e^(lny), तो ये y आ गया, सॉल्यूशन जो आ गया x(integrating factor) = y² dy, एंड दैट xy = y³/3+c। सो देखो कितना इजी प्रॉब्लम है ये, और ये गिन के 4-5 लाइन या ज्यादा से ज्यादा एक पेज में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। कोई बच्चा बोले सर जेई के लिए कोई शॉर्टकट है, आई होप बोर्ड मेथड से बेटर, इस पर्टिकुलर मेथड को मैं बोर्ड मेथड कहता हूँ, नॉर्मल मेथड जो हर जगह चलेगा, इससे बेटर कोई शॉर्टकट नहीं है। फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे और डिटेल डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच।